यो व्हाट्स अप गाइस, तो वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। तो आज हम खेलने जा रहे हैं रियल गैंगस्टर क्राइम। तो गाइस ये थोड़ा GTA 5 है, तो चलते हैं गेम की तरफ। तो गाइस इधर थोड़ा एनिमेटेड दिखा रहा है, तो गाइस हमको बोल रहा है इधर जाने को। तो चलते हैं, इसको मारना है क्या? ये ले ले ले, वैसे लड़ेगा। इस पे गाइस बंदूक लेना है। अच्छा, इसको मारना है, खत्म। अब लगता है अच्छा इधर बैठना है गाइस हमको। इधर चलना है ए। तो गाइस हम लोग जा रहे हैं किधर, तो हमारी गाड़ी वो नहीं पता किधर जा रही है, पर जा रही है तो गेम की तरफ। तो गाइस हम लोग इधर कुछ बता रहा है, तो हम लोग वो लेते हैं। अच्छा, ये बंदूक पे ये बाय करते हैं और ये गोली बस। तो गाइस अभी हमारा गेम अभी स्टार्ट हो चुका है। तो गाइस हम लोग ये गाड़ी भी ले सकते हैं, तो चलते इसको चुरा के भागते हैं। गाइस इधर बाइक भी है, ये ले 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 ले। क्या रुक रुक रुक, ठोक दिया गाइस को, ठोक दिया मैंने। गाइस पुलिस आ गई, गाइस पुलिस आ गई। GTA 5 में जैसे पुलिस आती है। गाइस इसको भी मैंने ठोक दिया। ये बाइक वाले को भी ठोकना है। गाइस ये वाली गाड़ी लेके चलते हैं। ये कोई तो मेरे को मर्सिडीज लग रही है। ले ले ले, ले। तो फटाफट इस पे बैठते हैं। मेरे पीछे गाड़ी जा ही नहीं रही है। अरे भाई बस, भाई ये लोग तो मेरे को मार देंगे लगता है। तो गैस मैंने यूज़ किया हेल्थ तभी। अच्छा, तो हमारे पास सिर्फ पैसे नहीं है। गैस फटाफट चलते हैं, तो ऐसे भी चलते गाड़ी को भगाते हैं। तो वैसे भी अभी अभी, और ये गाइस ये पुलिस वाला मेरे को बहुत ठोक रहा है ना। अभी बताता हूँ इसको, एक सेकंड। अभी मेरे को लगता है जाना है। बस गाड़ी देखो क्या स्पीड में भाग रही है। तो गाड़ी का स्पीड देखो आप गाइस, क्या स्पीड जा रही है। तो फटाफट चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दो। तो वैसे हम लोग अभी जा रहे हैं। तो वैसे हम लोग ये क्यों करेंगे, हमको वैसे निकलना वैसे हमको इससे एग्जिट होना है। तो फिर वह चलते हम लोग किधर और आ गए थे, एक कोई तो दूसरे एरिया में। तो ये चलते दूसरे एरिया में हम लोग किधर आ गए थे गाइस। जैसे कोई तो गाड़ी लेना पड़ेगा। जो GTA 5 होता है, हमको क्या करना है, ये सीजन क्या है, इधर मार करते ये क्या है, द हॉटेस्ट टाउन। इधर चलते गाइस, ये क्या चीज़ है पहले वो देखते हैं। गाइस ये क्या है, हे हरिनाम कृष्ण जगन्नाथम प्रेमानंद, ये क्या देख रहे हैं, ये क्या देख रहे हैं मैंने। चलो सबको मारते अभी, बहुत नाचरी ना तो लौंडी ले लौंडी ले। बस पहले इसको मारते हैं, ये वाले लोग को। तो बस ऊपर वाले को ख़त्म करते हैं। जो भी बस मारना स्टार्ट कर दीजिए। तो गाइस यू आर डेड। तो गाइस हम लोग मर चुके हैं। तो गाइस अभी हम लोग फिर से आ गए। तो हम लोग जाते ऊपर।
ऊपर का रास्ता, हाँ ऊपर का रास्ता इधर से। तो पहले इसको ख़त्म करते हैं। ये ले गया तू, ये ले गया तू, ये ले ला इसको, बस पहले ला दो, बस ख़त्म। इसको मार दिया मैंने। एक बैठी है ना तू, अभी ले उड़ गई गाइस ये तो इधर। गाइस इसको देखो, दारू बेचता, भारत में रहता है दारू बेचता, भारत में रहता है दारू। तेरी बात लगाओ मैं। ये ले उड़ गया ना, क्यों उड़ गया ना तोते, उड़ गया क्यों उड़ गया ना सोचते। गाइस उधर भी देखो गाइस, इधर से दूर कैसे शॉट, खत्म। तो गाइस सब इसको मार देते हैं। ये ले ले, तो गाइस हम इसको मार दे, बस इसको मैं उड़ाऊंगा। गाइस पिस्टल अच्छी चलती है, गाइस पिस्टल से मारूंगा, बच गया। इसको मार दे, अरे तोड़ गई, तेरा पति मर गया तो तू क्या करेगा। चल निकल, नीचे उतरते। पहले बॉडी गार्ड को मैं हेडशॉट मार के खत्म करता हूँ। मत लड़, इधर रौनक गेमर है तो भी तेरे को लड़ने से लड़, वरना तू ही मरेगा। कोई सोलो किल बस। ये तू इधर क्या कर रहा है, तो अंबानी है क्या, इधर का अंबानी है, अंबानी बन साला, अंबानी तो अंबानी है तू, तो अंबानी का नौकर भी नहीं लग रहा है। तो बस हम सबसे इधर स्पिन करना है, पर हमको स्पिन नहीं करना है, हमको इधर कुछ तो आया है नहीं, हमको स्पिन करना है। बस स्पिन करते हैं और देखते क्या मिलता है। देख सकते पढ़ लीजिए, रियल गैंगस्टर क्राइम नाम आ रहा है। तो बस अभी देखते इधर क्या है, क्या मिलता है, स्टॉप करते हैं। तो बस हमको एक शॉटगन मिल चुकी है गाइस, यस। तो बस मुझे इतनी खुशी हो रही है ना, वो शॉटगन मिल चुकी है। इसको लगाते हैं अपने इधर, मतलब अपने उसमें, अरे गाइस सॉरी अपने उसमें, मतलब अपने हैंड में। बस की गोली अभी लोड करानी है मेरे को। तो फटाफट चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए गाइस, क्योंकि हम लोग अभी 30 सब्सक्राइबर्स के बहुत करीब है। तो फटाफट चैनल को लाइक कर दीजिए। वैसे एक पुलिस वाला दिख रहा है बस। तो पहले मेरे को एक गाड़ी चाहिए, तो तभी चलते हैं गाड़ी लेने। तो गाइस हम लोग को एक टैक्सी मिल गई, तो हम चलते टैक्सी में बैठते। बस मतलब पुलिस आ गई है। बस मुझे एक मस्टैंग दे चुकी है, मस्टैंग बहुत लेके नहीं चलते गाइस। ये देखो गाइस क्या लड़ रहा है, कैसी जगह सीरियल किलर। अरे भाई बस मुझे एक मस्टैंग दे के मुझे गाड़ी लेके चलते हुए, मैं आपको मारते थोड़ी। बस ये भी गाड़ी से उतर गए तो अच्छा नहीं, उतर गए तो भी मैं बैठता हूँ तेरी गाड़ी में। मुझे गाड़ी छोड़ के भाग गया। बस ये क्या है, बैंक है क्या, तो बस चलते बैंक में। बस पुलिस आ गया, पुलिस। एक सेकंड बस शॉटगन है ना मेरे पास, फटाफट चल निकल। तो इसको हम लोग शॉटगन से ऐसा मारा कि मर गया साला। तो वैसे अभी हम लोग को लगता है ATM से पैसा निकालना है। तो वैसे हम लोग निकालते पैसा निकल गया है गाइस। तो हो गया हमारा, चलिए बस इससे हम लोग मार गए। तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। ये भी आ गया तोतला मोटू मैन, ये लो मोटू मैन तो भी गया ना, बुल्ली मार दिया गाइस, बुटरी हो गए।
फटाफट हमको भी चलना था इधर, हमको भी किधर चलना है? मैप पे मैंने इधर मार के ये रोड से नहीं जाना है हमको। अच्छा लगता है ये रोड से जाना है, तो बस फटाफट चलते हैं। अरे इसने ठोक क्यों रहा है गाड़ी को यार, ये भाई साहब ठोक क्यों रहे गाड़ी को? मेरी गाड़ी से जलन हो गई ना, तुम लोग को पता है? गाड़ी में फटाफट फटाफट बस हम फटाफट चलते हैं, तो हम लोग चलते हैं। तो बस पुलिस भी मेरे पीछे पड़ चुकी है। बस क्या है, नहीं छोड़ो, तो भाई सब फटाफट चलते तो बस मुझे मिल गए 12,000 रुपये। तो बस हम लोग को इधर जाना है, तो हमको भी जाना है इधर। तो बस इधर कुछ अपग्रेड करने का ऑप्शन है, तो मुझे चलते कर ये लो भाई, ये लो पूरा फुल कर दे बस हो गए। तो बस हम लोग चलते फटाफट फटाफट फटाफट। तो बस पुलिस भी मेरे पीछे पड़ गई। भाई बंदूक भी चला सकते क्या? हाँ भाई बंदूक भी चला सकते हैं, पीछे से जगह बस ये लोग मेरे पीछे पड़े। वैसे गाना बनता है, तो बस गाड़ी में भी गाना लग चुका है। तो वैसे फटाफट चलते गाइस, जैसे कार को शायद सिलेक्टर में बूस्टर होता है, वैसे एक गेम में भी होना चाहिए बूस्टर, तो मज़ा आ जाता है। गाइस देख सकते हो शुरू पैसा मेरे पीछे पड़ चुके हैं, पर भाई मैं कोई अलग इंसान का हूँ, मैं तुम लोग के पास आने वाला नहीं हूँ। ओ भाई साहब शिट मैं डायलॉग मारने के चक्कर में खुद ही गिर गया। बस अब इसको गाड़ी को ठोकेगा, चलेगा शाला। अरे भाई बच गई तू, अब मैं तेरा खाना बेकरी में शहर पकाला। तो मैं सब इसको मार दिया मैंने, मेरे को उससे खुशी हो रही है ना गाइस। ओ भाई अरे भाई मोटू साले तेरा क्या है? साल बंदूक उठा ले, ये मैं सब बंदूक ही उठा देगा। फटाफट हमको चलना है। अरे भैया फटाफट हमको जाना है यार, भैया भैया हमारा वीडियो है कैसे वीडियो को चैनल को लाइक कर दीजिए फटाफट क्योंकि हमारा 30 सब्सक्राइबर्स कम को तो कम इस साल तो हमारे 100 सब्सक्राइबर्स कर दीजिए। तो बस हम लोग अभी इधर आ चुके हैं, अच्छा जैसे हमको एरोप्लेन लूटना है। हाँ बस फटाफट एरोप्लेन लूटते फटाफट तो बस हट। तो बस इधर किधर तो गाइस एक सेकंड, मेरे को एक एरोप्लेन दिख चुका है। तो गाइस मुझे एरोप्लेन दिख गया, एरोप्लेन दिख गया। फटाफट उतरते। अरे भाई एरोप्लेन में एक बार बैठ जाओ ना। गाइस मैं बैठ चुका हूँ एरोप्लेन में। और ये गाइस ऊपर चल। तो गाइस हम लोग एरोप्लेन ने लूट लिया है गाइस, तो अभी इसको चलाते फटाफट। चलो गाइस हमने एरोप्लेन लूट लिया। गाइस रुको, क्या वर्ल्ड दिख रहा है? ओ भाई साहब देखो गाइस, क्या भाई साहब एरोप्लेन लूट लिया, वो लोग मेरे को देखते हैं। तो गाइस इसको लर्न करा दे। तो गाइस आज के वीडियो में बस इतना ही, अब मिलते हैं अगले गेम प्ले वीडियो में। तो अभी मैं जा रहा हूँ, इसके ऊपर से हम लोग क्या जाएंगे, तो
मैं इसका पार्ट 2 बना दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय गाइस। हम लोग ये एरोप्लेन को इसको पे चढ़ेंगे। तो गाइस मैं भी इसका शॉट डाल दूंगा। तो बाय बाय गाइस।